हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर परेश परिहार आज आपके सामने एक नया टॉपिक लेके आया हूँ बेल्चिंग के बारे में। बेल्चिंग को हिंदी में डकार कहते हैं। आज हम इस टॉपिक के अंदर देखेंगे बार बार डकार आने के क्या कारण होते हैं, जब डकार आए तो क्या एलोपैथिक ट्रीटमेंट दी जाती है और डकार को कम करने के लिए क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए उस बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कॉजेज़ से। जभी भी जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या पानी पीते हैं तो उस कारण डकार स्टार्ट हो सकती है, क्योंकि जल्दी जल्दी खाना खाते समय और पानी पीते समय ज़्यादा मात्रा में हवा हमारे मुंह से हमारे पेट के अंदर जाती है, तो उसके कारण डकार स्टार्ट हो सकती है। दूसरा कारण है खाते खाते बात करना। जब हम खाते खाते कंटिन्यूसली बात करते हैं उस समय भी ज़्यादा मात्रा में हवा हमारे मुंह से हमारे पेट में जाती है, तो उस कारण भी डकार चालू हो सकती है। उसके बाद ड्रिंकिंग एक्सेस कार्बोनेटेड ड्रिंक्स। कार्बोनेटेड ड्रिंक्स माने वो ड्रिंक्स जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड के बबल्स प्रेजेंट होते हैं। माने उन ड्रिंक्स के अंदर ज़्यादा अमाउंट में गैस प्रेजेंट होती है, जैसे कि कोको कोला हुआ या स्प्राइट हुआ। तो जब हम ये ज़्यादा अमाउंट में पिएंगे, कंज्यूम करेंगे, तो उस कारण भी डकार चालू हो सकती है। स्मोकिंग भी एक कारण है डकार का, बेल्चिंग का। गैसो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, ये एक डिजीज़ होता है जिसके अंदर जो भी फूड कंटेंट हमारे पेट में होता है वो रिफ्लक्स माने उल्टा वापस हमारे मुंह की तरफ आता है। तो इस डिजीज़ कंडीशन में भी डकार आती है पेशेंट को। अगर हम ट्रीटमेंट देखेंगे तो फर्स्ट जो है कैप्सूल पेंडी दी जाती है। पेंडी जो है ये एक एंटासिड और एंटीएमेटिक का कॉम्बिनेशन होता है, जिसके अंदर पेंटापेराजोल और डोमपेरिडोन प्रेजेंट है। तो ये दिन में एक बार 5 दिन के लिए दी जाती है। दूसरा है टैबलेट बेस्टो एंजाइम। बेस्टो एंजाइम जो टैबलेट है उसके अंदर अलग अलग प्रकार के एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, और ये जो एंजाइम्स है वो फूड डाइजेशन के लिए बहुत हेल्पफुल है। तो ये जो टैबलेट है ये दिन में 2 बार 5 दिन के लिए दी जाती है। तीसरा है टैबलेट गैनाटोन 50 mg की, जिसके अंदर आइटोप्राइड हाइड्रोक्लोराइड प्रेजेंट होता है। ये जो टैबलेट है इसका फंक्शन जो है, ये क्या करती है, जो पेट में जो भी फूड कंटेंट है उसको ये आगे पुश करती है। ये जो टैबलेट है ये दिन में 3 बार 5 दिन के लिए दी जाती है। तो ये नॉर्मल ट्रीटमेंट यही चलता है जब बेल्चिंग हो तब। अब हम जानेंगे क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए हमें इस कंडीशन में, बेल्चिंग में। जब भी हम कुछ खाए या जब पानी पिए तो हमें बहुत स्लो खाना चाहिए या पानी पीना चाहिए, तो जिसकी वजह से कम मात्रा में जो हवा है वो हमारे मुंह के अंदर जाएगी। दूसरा है कि ये जो कार्बोनेटेड ड्रिंक्स होती है इसको भी कम मात्रा में पिए। स्मोकिंग कम कर दे। लेस फैटी फूड खाए। जो फैटी फूड्स वो फूड होते हैं जिसके अंदर फैट प्रेजेंट होता है ज़्यादा अमाउंट में, और फैट को मेटाबोलाइज करना बहुत टाइम लगता है मेटाबोलाइज होने में फ़ैट को। तो हमें ये फैटी फूड भी कम खाना चाहिए। तो इस तरह से हमने देखा कि बेल्चिंग में क्या क्या ट्रीटमेंट दिया जाता है और हमें क्या चीज़ें खानी चाहिए, करनी चाहिए, इस बारे में। थैंक यू।